ईश्वर ने हमें रिकवर होने का मौका दिया है। जब भी कोविड पेशेंट्स को समस्या होती है तो ऐसे पेशेंट्स में करीबन 1 से 2 महीने तक खांसी रह जाती है, और ये खांसी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। जब हम बोलते हैं, जब हम कुछ खाते हैं, या हमें कुछ गले में इरिटेशन होता है तो बहुत ज़्यादा खांसी आने लगती है और ड्राई कॉफ होता है। तो क्या ड्राई कॉफ हमें ट्रीट करवाना चाहिए, या हम यूं ही छोड़ दें कि 2 महीने में अपने आप ठीक हो जाएगा, या यूं कहें कि पेशेंट अपने आप ठीक हो जाएगा, कुछ मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसे हम बोलते हैं पोस्ट कोरोना ड्राई कॉफ। ठीक है, तो ये ड्राई कॉफ जो है ये पेशेंट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, और इसे ठीक करना भी ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि पेशेंट रिकवर हो चुका है, मतलब कि मरीज रिकवर हो चुका है, और उसके बाद में उस पेशेंट को खांसी रह जाती है, और इस खांसी को ट्रीट करना इतना ही ज़रूरी है जितना कि कोविड को ठीक करना था। क्यों? लॉजिकली समझिएगा, जब हमें 1-2 महीने की खांसी होती है तो ये इतनी लंबी क्यों चलती है? क्यों? क्योंकि ये खांसी जो होती है ये हमारे नर्व को डैमेज कर जाती है, और ये जब नर्व हमारे डैमेज हो जाती है तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स लंबे समय तक रिपेयर होने में इसको टाइम लगता है। ये ज़्यादा ऐसा, मैं ये ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये नर्व बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है, हल्की फुल्की डैमेज ही हमारी बीमारी का कारण बन जाती है। तो इसलिए इस खांसी को ठीक करना ज़रूरी है। दूसरा, आप सभी जानते हैं कि निमोनिया के अंदर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स लंग्स में हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है। और निमोनिया क्यों होता है? कोरोना की वजह से। तो यूं कहें कोरोना के अंदर निमोनिया बहुत ज़्यादा हो जाता है, निमोनिया के अंदर इन्फ्लेमेशन वगैरह फेफड़ों में बहुत ज़्यादा हो जाता है, और व्हीजिंग साउंड्स हमें सुनाई देने लगती है, और खांसी लंबे समय तक रहना स्टार्ट हो जाती है। कई पेशेंट्स को फाइब्रोसिस हो जाती है, तो सांस फूलना स्टार्ट हो जाती है पेशेंट की, पूरी तरीके से सांस पेशेंट नहीं ले पाता है। इसलिए खांसी को ट्रीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब खांसी को ट्रीट कैसे कर सकते हैं? कुछ सावधानी भी हमें बरतनी होगी, और जब हमें भगवान ने रिकवर होने का मौका दिया है तो उसे हाथ से नहीं जाने देना है, क्योंकि ये मौका हर किसी को नहीं मिलता है। आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ये मौका हर किसी को नहीं मिलता है, और ऐसे पेशेंट्स जो रिकवर हो चुके हैं उन्हें विशेष ध्यान रखना चाहिए करीबन 1-2 महीने तक। कोई दूसरा इन्फेक्शन उन्हें नहीं होना चाहिए 1-2 महीने तक, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा ठंडी चीज़ें बिल्कुल अवॉइड करें, बार बार जुकाम खांसी नहीं होना चाहिए आपको 1-2 महीने के अंदर, इससे आपको बचना होगा। इसके अलावा कुछ दवाइयाँ दी जाती हैं, जैसे कि बलगम को पतला करके बाहर निकालना, जिसे हम म्यूकोलाइटिक्स कहते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी दवाइयाँ दी जाती हैं जो ब्रोंकोडाइलेटर्स हो, यानी जो हमारे ब्रोंकस हैं, हवा आने जाने का जो रास्ता है उससे थोड़ा सा डायलेट करें। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पाइप का डायमीटर इतना है नॉर्मल हवा जाने के लिए, और इसे हम अगर कम कर दें तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम होगी, हवा सही से आ जा नहीं पाएगी, आवाज़ करेगी। तो इसी तरीके से जो हमारे ब्रोंकस होते हैं उनका डायमीटर कम हो जाता है, तो उसको डायलेट करना पड़ेगा। डायलेट यानी कि उसको फैलाना पड़ेगा। तो जब उसको फैलाएंगे तो हवा अच्छे से आएगी जाएगी, उसे हम ब्रोंकोडाइलेटर मेडिसिन के नाम से जानते हैं। इसके अलावा स्टीम इनहेलेशन ज़रूरी है। स्टीम इनहेलेशन करते रहें, यानी कि भाप जो है हमें लेते रहना है। भाप लेने का बेनिफिट्स होते हैं, एक तो गले में इन्फेक्शन नहीं होगा, नोज़ के अंदर जो साइनसेस वगैरह है वहाँ कोई इन्फेक्शन नहीं होगा, अंदर टर्मिनेट्स में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी, म्यूकस इकट्ठा नहीं होगा, गले में म्यूकस इकट्ठा नहीं होगा, इरिटेशन नहीं होता है। तो गले के लिए स्टीम इनहेलेशन बहुत ही बढ़िया है, और स्टीम इनहेलेशन लेके आप डीप ब्रीदिंग कर सकते हैं, यानी स्टीम ले लिया और उस सांस को रोक लें कुछ देर के लिए, तो लंग्स के अंदर भी जो इन्फेक्शन होता है धीरे धीरे वो भी ख़त्म होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इस तरह से हम अपने लंग्स को बचा सकते हैं, खांसी को भी ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हमें होम्योपैथी में कोई मेडिसिन लेनी है तो अर्जेंटम नाइट्रिकम बहुत अच्छी मेडिसिन है। आर्सेनिक एल्बम
बहुत अच्छी मेडिसिन है। इनमें से कोई एक मेडिसिन या फिर दोनों मेडिसिन को 30 पोटेंसी में दिन में 2 बार, सुबह 2 ड्रॉप्स, शाम को 2 ड्रॉप्स आप ले सकते हैं। दवाई में कम से कम 10 मिनट 15 मिनट का गैप होना चाहिए, और अगर नहीं होता है तो भी चलेगा, जैसे कि दोनों मेडिसिन एक साथ ले लो तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। खाना खाने के या तो 1 घंटे पहले लें या फिर 1 घंटे बाद में लें। इसके साथ में एक कॉफ्सिन सिरप आता है, कॉफ्सिन सिरप को भी आप ले सकते हैं। 2 ढक्कन सुबह, 2 ढक्कन शाम को आप ले सकते हैं। 5-5 ml के 2 ढक्कन, यानी 10 ml सुबह, 10 ml शाम को आप ले सकते हैं। एक सिरप पिएंगे तो पेशेंट को ठीक आराम मिल जाएगा, और पेशेंट दूसरी सिरप ले सकते हैं। और सबसे बेस्ट जो इलाज है वो है कि डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद में आपको एक बार कोई भी मेडिसिन लेनी चाहिए, यानी कि चाहे वो किसी भी डॉक्टर के पास जाए, होम्योपैथिक के पास जाए, आयुर्वेदिक के पास जाए, एलोपैथिक के पास जाए, लेकिन एक बार डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको नहीं पता है कि खांसी मेरी कौन सी तरह की है, प्रोडक्टिव है, नॉन प्रोडक्टिव है ना। तो उसमें क्या होता है कि एक बार डॉक्टर से मिल लोगे तो कंफर्म हो जाता है कि आपको किस तरह की खांसी है और किस तरह की दवाइयाँ आपकी चलनी है। इस तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आशा है कि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी। इस वीडियो से काफ़ी सारी आपकी हेल्प हुई होगी, और अपना प्यार ज़रूर दें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें, अन्य लोगों का फ़ायदा करें। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह की सनी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे। जय हिंद।